मैं बहुत दूर से आ रही हूँ। हमारे जंगल में बाढ़ आने पर हमारे पौधे उसमें बह गए। मेरे माता पिता मर गए। क्या यहाँ मुझे कोई काम मिलेगा? मुझे बहुत भूख लगी है। तुम्हारे पास कुछ खाने को मिलेगा क्या? अगर है तो मुझे दे दो। ये सुनकर चील उससे कहता है, क्या एक अनजान चिड़िया को मैं काम पर रखूं? ऊपर से खाना भी चाहिए। तुम जैसे पक्षियों को पालने के लिए हमारे पास पैसे यूं ही नहीं आ रहे हैं। यहाँ कुछ नहीं मिलेगा, जा यहाँ से। ऐसा कहकर चील टुनटुनी चिड़िया को भगा देता है। वो हर एक पक्षी के पास जाकर खाना और काम दोनों पूछती है, पर कोई भी उसकी मदद नहीं करता। टुनटुनी चिड़िया उस दिन पूरा घूमकर थक के सो जाती है। तब एक तोता बाल्टी में पानी लाकर टुनटुनी चिड़िया के ऊपर डालता है। तब टुनटुनी चिड़िया घबरा कर उठती है। यहाँ क्यों सोई हो? कहाँ से आई हो तुम? इस जंगल में पहले तुम्हें कभी नहीं देखा। मैं दूसरे जंगल से आई हूँ। मेरा घोंसला बाढ़ में बह गया, जिसकी वजह से मेरे माता पिता मुझे छोड़कर भगवान को प्यारे हो गए। टुनटुनी चिड़िया अपनी पूरी कहानी उस तोते को सुनाती है। वो तोता उससे कहता है, मुझे उससे क्या मतलब? तुम्हारी मदद करके मुझे क्या मिलेगा? तुम चली जाओ यहाँ से। ये कहकर हरिया तोता टुनटुनी चिड़िया को धमकाता है। हर एक पक्षी टुनटुनी चिड़िया को बेरहमी से भगाने लगे। इस जंगल में कोई भी पक्षी मदद नहीं करना चाहता। ऐसे पक्षियों के पास रहकर क्या फायदा? सबसे पहले मुझे रहने के लिए जगह चाहिए, जहाँ मैं अपना घर बना सकूं। टुनटुनी चिड़िया के माता पिता जब जिंदा थे तब वो सबके लिए अच्छे अच्छे घर बना के देते थे। उस वजह से टुनटुनी चिड़िया को घर बनाने का आइडिया था। वो जंगल में पड़ी लकड़ियां लाकर अच्छा घर बनाना शुरू करती है। बहुत दिन बाद उसका घर बनकर तैयार हो जाता है। फिर सब पक्षी उसका घर देखने के लिए आते हैं। तभी उनमें से एक कालू कौवा उससे कहता है, ए चिड़िया, क्या कर रही हो तुम यहाँ? कौवे भैया, यहाँ रहने के लिए मैं इस पेड़ पर अपना छोटा सा घर बना रही हूँ। तू किससे पूछकर घर बना रही है यहाँ पर? क्या यहाँ घर बनाने के लिए किसी से पूछना पड़ता है क्या? मैंने तो आज से पहले ऐसा कहीं नहीं देखा। हाँ, हमसे पूछना है। इस जंगल में दूसरे पक्षियों को रहने के लिए हमसे पूछना पड़ेगा, वरना हम उसे नहीं छोड़ेंगे। माफ कीजिए, मुझे मालूम नहीं था। आगे से मैं आपको पूछ के ही काम करूंगी। ये सुनकर गुस्से में कालू कौवा उसे कहता है, क्या आगे से पूछेगी? अभी तू यहाँ कैसे रहेगी? जल्दी से अपना काम बंद करके चली जा यहाँ से, वरना तुझे ऐसा मारूंगा तुझे तेरी नानी याद आ जाएगी। सारे पक्षी मिलकर टुनटुनी चिड़िया का घर पूरा गिराने लगे। टुनटुनी चिड़िया के समझने पर भी वो उसकी बिल्कुल नहीं सुनते और उसका घर गिरा देते हैं। उससे टुनटुनी चिड़िया उदास होकर बैठ जाती है। ये सब बंटी कबूतर देखकर टुनटुनी चिड़िया के पास आता है। चिड़िया, जब से तू इस जंगल को आई है तब से मैं तुम्हें देख रहा हूँ। इस जंगल में मेरे साथ भी ऐसे ही हुआ था। यहाँ से थोड़ी दूर एक जगह है इस जंगल के पास में, और उस जगह का कोई संबंध नहीं है यहाँ के पक्षियों से। वहाँ तुम अपना घर बना सकती हो। ये कहकर बंटी कबूतर उसे उसी जंगल में ले जाता है। वो जंगल देखकर टुनटुनी चिड़िया उससे कहती है, बंटी, ये जगह तो बहुत अच्छी है। यहाँ अच्छा घर बना सकते हैं। मैं यहाँ सबसे अच्छा घर बनाऊंगी। तो मैं भी तेरी मदद करूँगा। उस दिन से टुनटुनी चिड़िया और बंटी कबूतर घर बनाने के लिए वो दोनों काम करने लगे। थोड़े दिनों बाद घर बन जाता है। उस घर के ऊपर टुनटुनी मिट्टी डालकर उसमें बीज बोती है। ये देखकर बंटी कबूतर उससे कहता है, ये क्या कर रही हो टुनटुनी चिड़िया? वो मिट्टी वहाँ क्यों डाली? वहाँ बीज क्यों बोई तुमने? तब टुनटुनी चिड़िया उसे बताती है, अरे देखना बंटी कबूतर, थोड़े दिनों बाद वो बीज उगकर सुंदर बेलों की तरह पूरे घर पर फैल जाएंगे। फिर उस पर सब्जियां उगेंगी। थोड़े दिनों बाद जैसे टुनटुनी चिड़िया ने कहा वैसा ही हुआ। सुंदर बेलों पर तरह तरह की सब्जियां उग जाती हैं। उन सब्जियों की बेलों के बीच वो घर बहुत सुंदर लगने लगा। तब बंटी कबूतर ने टुनटुनी चिड़िया से कहा, टुनटुनी चिड़िया, इन सब्जियों से ये घर